आपने चक्का खोला, आपका डिश इस तरह से हिल रहा है, इसका मतलब आपका जो नकल है, नकल के अंदर जो बेयरिंग है बुरी तरह से डैमेज हो चुका है। तो इसको रिप्लेस करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले एक्सेल का जो नट है इसको लूज कर लेना है, कैलिपर को साइड कर लेना है। मैं उसके बाद देख पा रहा दोस्तों इसमें कितना सारे प्ले आ चुका है, इसका अंदर बेयरिंग डैमेज हो चुका है। इसको लोअर बॉल जॉइंट का बोल्ट को निकाल लेना है। इसके बाद सॉकर का ऊपर का भी 2 बोल्ट है, इसको भी रिमूव कर लेना है। इस तरह रिमूव करना है। इसको रिमूव करने के बाद पूरा सारे कनेक्शन को आउट कर देना है। इसके बाद एक जो इंड है, इंड का भी 18 mm का नट को भी निकाल लेना है। निकालने के बाद ये जो एक्सेल है, एक्सेल का जो एक्सेल को अंदर की तरफ दबाओगे तो अंदर चला जाएगा। उसके बाद इसको नॉकल को धीरे धीरे बाहर की तरफ खींचोगे तो ये बाहर निकल आएगा। आप देख पा रहे हो दोस्तों इसका जो बेयरिंग है बहुत बुरी तरह डैमेज हो चुका है। इसके कारण आपका जो व्हील का अलाइनमेंट खराब हो जाएगा, चक्का चाट जाएगा, ब्रेक में प्रॉब्लम आएगा। तो इसको सही टाइम से इसको रिप्लेस कर देना चाहिए।